हेलो दोस्तों, ये देखो जी 1 किलोमीटर में आ गया पैदल चल के। बट बहुत ठंडी है दोस्तों। और मैं आज मफलर लाया नहीं, रुमाल मैंने निकाला था जेब से और ये रुमाल बांधा जी गले में और यहाँ पे कान नाक में। तो ये इस तरह है दोस्तों। देखो आसमान देखो जी एकदम नीला आसमान और बादल देखो दोस्तों सामने ऊपर आसमान में। ये देखो बादल कितने अच्छे दिख रहे हैं आपको सामने, और ये नीचे भी और ऊपर भी एक जैसा ही लग रहा है दोस्तों। ये कुछ इस तरह का है। 1 किलोमीटर में आ गया पैदल चल के यहाँ तक अभी आगे से। और ये कुछ इस तरह से आसमान देखना दोस्तों। मैं आसमान के लिए दिखा रहा था कि आसमान में देखो जी जरा कितना सुंदर दिख रहा है। एकदम नीला आसमान बना हुआ है और बादल देखो सामने, ऐसा लग रहा है जैसे बर्फ़ के गोले ऊपर चिपके हों, है रुई के फुहारे जैसे बिल्कुल वाइट। और ये देखो दोस्तों ऐसे ही ट्रैक से मैं चल के आया हूँ और कुछ इस तरह का है। आगे भी और ऐसी है, पीछे भी ऐसी है। तो ये बिल्कुल शीतलहर चल रही है दोस्तों इस टाइम। मेरे नाक से भी और मुंह से भी जो है पानी आना शुरू हो रखा है। ये कुछ इस तरह का है। और ये चलते चलते मैंने इसलिए नहीं बनाई वीडियो, क्योंकि वीडियो मेरी थोड़ी चलते में हिल जाती है जी। मेरे पास इसका जो है स्टैंड नहीं है। अभी मैंने स्टैंड ख़रीदा नहीं इसके लिए। एक वो स्टिक ले लूँगा मैं, तो फिर शायद उसके बाद ठीक रहेगा। तो ये देखो दोस्तों, ये सफ़ेद चादर, ये देखो जी ये पूरी घास है इसके नीचे। ये कुछ इस तरह है। और सामने आसमान देखो दोस्तों। अभी 2 चलेगी मेट्रो, लेकिन मेरा फ़ोन जब तक ऑन नहीं हुआ, और हाथ भी बिल्कुल ठंडे हो रहे हैं दोस्तों। अभी मेरे हाथ जो है ये एकदम ठंडा होता जा रहा है अभी, क्योंकि अब फिर हवा चलनी शुरू हो गई हल्की हल्की। और टेम्परेचर भी लग रहा है मुझे कुछ डाउन हो रहा है, क्योंकि जब मैं सवेरे बाहर निकला उस टाइम थोड़ा फ़र्क था, लेकिन अब थोड़ा ठंड सी लग रही है, बर्फीली ठंड है जी। ये देखो दोस्तों, ये कुछ ऐसे है जी। इस टाइम में पूरा कनाडा ऐसे ही हो रखा है जी। ये दोनों तरफ से देख लो भाई साहब, ये कुछ इस तरह का है। अब ये सामने जो है ये फिर रेलवे ट्रैक आ गया। यहाँ पे रेलवे क्रॉसिंग है। रेलवे क्रॉसिंग क्या है, ये मेट्रो है यहाँ की अपनी। अब मैं यहाँ से अभी 1.5-2 किलोमीटर और मुझे पैदल चलना है जी घर के लिए। 2 किलोमीटर, 2 से थोड़ा सा ऊपर ही होगा। ये देखो जी ये कुछ इस तरह है भाई साहब। सामने आसमान देखेंगे तो आसमान भी आपको ऐसे दिख रहा है, एकदम नीला आसमान है जी। और बादल ऐसे लग रहे हैं जैसे बर्फ़ ही ऊपर चिपकी हुई है। ये देखो जी सामने बादल कितने सुंदर सफ़ेद। ये रेलवे ट्रैक है जी। ये कोई जानवर गया है या मेरा ही जैसा जानवर गया इसमें। ये देखो ये बर्फ़ के अंदर ये निशान है। ये कोई जानवर के हैं भाई साहब। ये कोई जानवर के पैरों के निशान हैं। ये मेरा जैसा जानवर नहीं है दोस्त, ये वैसे ही जानवर है ये। हाँ भैया इतना ही घूमो, देखो सामने भी। तो कुछ इस तरह का है नज़ारा भाई लोगों। अभी आपका ये पूरा कनाडा और आगे आगे तो और भी ज़्यादा है। ये तो थोड़ा शहर की जगह है, यहाँ पे थोड़ी जगह गर्मी भी है और हरियाली कम है। बाकी आगे छोटे टाउन में जाएंगे तो वहाँ पे इससे भी ज़्यादा बर्फ़ है और ठंड भी होगी। जहाँ हम पहले रहते थे, ये देखो जी बैठने की चेयर, यहाँ पे पार्क है ये बैठने का। और जो बैठने के हमारे वो बने हुए हैं स्टूल, उनमें पूरे में बर्फ़। ये बस स्टैंड है दोस्तों, ये बस स्टॉप है। ये बस स्टॉप के अंदर यहाँ खड़े हो जाते हैं, यहाँ पे बस आएगी और वो पैसेंजर इसके अंदर बैठ जाते हैं। ये बस स्टॉप है। ये कुछ इस तरह का है दोस्तों। ये सामने देखो ये रेलवे फाटक दिख रहा होगा। ये साइकिल ट्रैक भी है और पैदल का भी है दोस्तों। ये साइकिल का ट्रैक लिखा हुआ है, इसमें साइकिल भी चलेगी, पैदल वाले भी चलेंगे। हाँ धूप देख के तो लग रहा है दोस्तों की है क्या माहौल है। ये देखिए भाई साहब, ये पूरा पार्क है, इसके अंदर वो सामने देखो जी सब कुर्सियों में देखो बर्फ़ जमी पड़ी है। जितनी भी कुर्सियाँ सब में बर्फ़ जमी पड़ी है जी। ये देखो दोस्त, ऐसे लग रहा है जैसे कि महाराज हम अपने बिल्कुल ऊपर बर्फ़ के जंगल में घूम रहे हैं जी। पूरा बर्फ़ का जंगल है जी।
बस ये बर्फ़ पिघलने के बाद यहाँ पे घास भी हरी मिलेगी, अरे पेड़ पौधे भी बिल्कुल इनके पत्ते हरे हो जाएंगे साहब। ये होएंगे मार्च के बाद, अभी मार्च लास्ट तक या मिडल ऑफ मार्च, अभी नहीं, मार्च के बाद। आज अभी फरवरी की अभी 7-8-6 दिन और रह गए, 5-6 दिन है जी। तो ये बोर्ड है, ये सेंचुरी पार्क है 1 किलोमीटर, हेरिटेज वैली है 7.1 किलोमीटर, और ये साउथ गेट ये 2 किलोमीटर आ गया दोस्तों में वहाँ से। ये देखो दोस्तों, ये कुछ इस तरह का है, ये चौराहे है दोस्तों, यहाँ पे रेलवे क्रॉसिंग भी है और चौराहे भी है। अब मैंने यहाँ से, इस चौराहे से मैं इधर को निकल जाऊँगा जी। ये देखो दोस्तों, ये चौराहे में खड़े, ये फाटक अभी अपने आप बंद होएगा जी। ये है दोस्तों यहाँ का माहौल। ये देखिए आप चौराहे को, सुंदर आसमान देखो दोस्तों, आसमान, हाँ हाँ हाँ, ये क्या आसमान का नज़ारा है यहाँ पे। ये देखो दोस्तों, ये जी आसमान के नज़ारे देखिए भाई साहब आप, आसमान कैसे दिख रहा है आप। मुझे जो दिख रहा है तो ऐसे शायद आपको भी आ गया होगा, और वीडियोग्राफिंग होगी तो आसमान आपको भी वैसे ही दिखेगा। ये मेरे पैर देखो दोस्तों, ये देखो जी कहाँ कहाँ घुस रहे हैं पैर, ये इसमें कोई नहीं चल रहा है अभी। ये देखो जी, ये देखो भाई साहब आसमान देखो, बादल देखो जी सामने, हाँ हाँ, यही बर्फ़ बनी है भाई साहब। ये देखो जी बहुत सुंदर, ये कुछ इस तरह का है भाई साहब। अब मुझे इधर को ही जाना भाई साहब, जिधर को मेरा मुंह रखा है। अब ये देखो जी बर्फ़ के अंदर, ये देखो जी भैया जी एक तरफ, ये मेरे पैरों के निशान देखो भाई साहब, ये देखो जी बर्फ़ के अंदर। अभी आएगी मेट्रो, दिखाऊंगा भाई साहब मैं आपको। अरे मैं गलत ट्रैक पे चल रहा हूँ अभी, मुझे इस ट्रैक पे नहीं चलना चाहिए, क्योंकि इसमें है मेरे जूतों के अंदर बर्फ़ जा रही है, तो मुझे वापस जाना पड़ेगा ये, और अपने असली ट्रैक पे आना पड़ेगा। ये देखो ये मेरे जूतों के निशान है ये भाई साहब, इतने बड़े बड़े गड्ढे हो गए जी। ये देखो भाई साहब, ये सारे निशान मेरे पैरों के हैं, और ये चौराहे पे ही हैं अभी हम। ये चौराहे का नज़ारा देखो भाई साहब आज, ये देखो जी मेरे पैरों के निशान भाई साहब, हाँ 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 हाँ, अब पैर नहीं उठाया जा रहा है महाराज नीचे से। ये कुछ इस तरह का है जी। ये आ गए जी एक अंकल जी और आ रहे हैं भाई साहब अपने जैसे, वो भी पैदल आ रहे हैं, मेरे भाई साहब भी हैं एक हमारे साथ। ये अंग्रेज भाई साहब हैं जी, कनाडा वाले भाई साहब हैं, वो सामने खड़े हैं जी। अब ये फाटक बंद हो तो मैं आपको दिखाऊं जी। अभी आएगी कोई गाड़ी, मेरे जूते के अंदर बर्फ़ चली गई भाई साहब, नहीं अंदर नहीं, मतलब लगभग उसके आसपास पहुंचने वाली। अब ये चौराहे का तो इस तरह का नज़ारा है दोस्तों। तो अभी नहीं हो रहा है सिग्नल, आ नहीं रही है कोई गाड़ी। ये पार्क के नज़ारे देखो जी आप, इतनी देर में हो रही, हाँ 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 हाँ, आसमान देखो जी आप, आसमान कितना नीला आसमान है। ये देखो सामने बादल, बादल है, बर्फ़ ही है भाई साहब, वो वही बर्फ़ नीचे आ रही है धड़ाधड़। ये लोकल ट्रक है जी, एक देखो ये, ओ जिम खाने वालों का गया जी, हो गया जी, हो गया, ये गया, ये गया, वो गया। ठीक है भाई लोगों, राम राम, मिलता हूँ फिर अगले मोड़ पे, अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। आपको बने रहना ऐसे ही मेरे साथ में है जी। फिर आपको आगे नज़ारे दिखाते हैं, थोड़ा माहौल ठीक हो जाएगा, उसके बाद फिर आपको दोबारा कोई और अच्छी सी एक वीडियो बनाता हूँ मैं आपके लिए, फिर कोई अच्छी वाली। तो देखते हैं भाई लोगों, ऐसे ही राम राम, बने रहना ऐसे वीडियो में। हेलो भाई लोगों, राम राम, जय बद्री विशाल जी। ये भाई जी यहाँ पे स्कूल है, छोटे क्लास तक 5वीं तक का बच्चों का, ये स्कूल की बिल्डिंग है, और ये सामने घर हैं, और ये स्कूल का ग्राउंड है भाई लोगों, ये पूरा स्कूल का ग्राउंड है। और अभी आज छुट्टी है, आज शनिवार का दिन है, शनिवार इतवार 2 दिन छुट्टी है यहाँ पे। तो ये बच्चों के लिए प्ले ग्राउंड है, इतना बड़ा ग्राउंड है दोस्तों, ये देख लीजिए, ये पूरा ओ आगे तक भी है, बीच में पहाड़ आ गया बर्फ़ का, और उधर से लेके इधर तक ये पूरा प्ले ग्राउंड है जी बच्चों का। अरे बर्फ़ में बच्चों को खिलाते हैं जी यहाँ पे, जब -14-15 पे रहता है, -14-15 में भी, मतलब 20 से कम रहने में, 20 तक भी बच्चों को
मैंने सुना है जिनके बच्चे यहाँ पे पढ़ते हैं, जो बच्चे यहाँ पे खेलते हैं, बताते हैं कि -20 में जो टेम्परेचर होगा तो बच्चे खेलते हैं जी यहाँ पे -20 में जी। तो ये पूरा प्ले ग्राउंड है जी स्कूल का जी। हेलो सर। या तो ये पूरा प्ले ग्राउंड है जी बच्चों का। ये देख लीजिए भाई साहब, ये बच्चों को अभी स्केटिंग कराएंगे यहाँ पे स्नो में। ये स्नो स्केटिंग होएगी जी इसके ऊपर। ये अभी बच्चों को खिलाएंगे जी। ये इसके ऊपर बच्चों को ये स्केट कराते हैं जी बच्चों को। यहाँ ये देखो, ये कुछ इस तरह का माहौल है जी यहाँ पे दोस्तों। ये देख लीजिए, ये पूरा प्ले ग्राउंड है। ये स्कूल है, ये आ रही है मैडम। तो ये कुछ इस तरह का है भाई लोगों, यहाँ पे इतना सुंदर ये होता है। और ये कुछ इस तरह का है जी यहाँ पे, बच्चों को खिलाएंगे अभी ये। हाय, ये देखो जी, ये छिंग चोंग है। हाय, ये है दोस्तों यहाँ पे। तो ये कुछ इस तरह का है। आज का सीन बहुत बढ़िया है। अब ये बच्चों को उसके अंदर स्केट कराएगा, बर्फ़ के अंदर खेलते हैं जी यहाँ पे लोग। और आज माहौल कुछ लगभग मिला के टोटल बहुत अच्छा लग रहा है जी। आज +2 में है इस टाइम, टेम्परेचर +2 में चल रहा है। और ये ऊपर आसमान का नज़ारा देखो जी। ये आसमान देखिए भाई साहब, कितना सुंदर दिख रहा है, एकदम नीला आसमान। स्काई इज़ वेरी क्लियर स्काई। हेलो हेलो या ये देखो जी, ये भी घूम रहे हैं यहाँ पे। ये इनको भी घुमा रहे हैं यहाँ पे ग्राउंड में। ये कुछ इस तरह का है, बहुत ही सुंदर है भाई साहब। ये देख लीजिए। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं, बने रहो ऐसी वीडियो में। अगली वीडियो में मिलता हूँ मैं आपसे फिर। जय श्री राम, जय बद्री विशाल जी।